दोस्तों, आखिर कौन है ये शख्स जिसे लोग लिवर किंग के नाम से जानते हैं? दुनिया में बहुत से ऐसे लोग हैं जो जानवरों का कच्चा मांस खाते हैं। ऐसा ही अमेरिका का ये शख्स जानवरों का कच्चा मांस खाता है और लिवर को भी निकालकर खा जाता है। इनका कहना है कि कच्चा मांस खाने से शरीर मजबूती को ताकतवर होता है और लिवर किंग नहाते, सोते, वर्कआउट करते हैं और अपने लड़कों और पत्नी से भी वर्कआउट कराते हैं। दोस्तों, इस शख्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब और लाइक जरूर करें और कमेंट करें।